तो राम राम जी, क्या लाभ से क्या है ऊपर हो। तो आज करें अपने ब्लॉग की शुरुआत। तो सोची नहीं थी कुछ ऐसी शुरुआत करनी होगी हमें। आज सैटरडे, कल संडे राइड की हमें प्लानिंग कर रहे थे। तो आज बाइक की क्लीनिंग वगैरह करवाने के लिए आए हुए थे, चैन क्लीनिंग करवाने के लिए। तो यहाँ पे आके हमें पता चलता है कि हमारी बाइक के ब्रेक शू हो गए हैं ख़त्म। और उसमें हमारे साथ एक स्कैम बिल्कुल जैन देखना आप भी गंदे वाला ये काम करना जो हम कभी करने वाले इस लोग में। भाई क्या बोले यार, देखो संडे राइड तो हमें ज़रूरी है, हमारे लिए ड्रग्स है। Yes. संडे राइड दवाई है कुछ बाबा, भी नहीं है। दवाई है बाबा। रेल बहुत देखता है लोना। तो दिखाते हैं क्या कुछ। भाई बिल्कुल खत्म हो चुके हैं। ये तो शुक्र है पता पहले ही पता चल गया, वरना संडे राइड चोट लग जाती तेजी में हमें खत्म थे। चलो दिखाते हैं आपको बाइक को क्या कुछ ब्रेक पैड की कंडीशन है क्या कुछ अभी। चलो मिलते हैं। तो गाइस ये हमारे मिस्त्री जैन मैन या खड़ी बनी BMW जो है तो ब्रेक शू निकाल रहे हम। ये तो हमारा मिस्त्री थोड़ा टैलेंटेड है। ये ना लगाया था वो व्हील कवर हमारी बाइक में। देखो हालत देख ले नए वाले हालत देख लो भाई साहब, नए वाले बिल्कुल बताइए कुछ भी मार नहीं रहा है 1% भी। नए वाला देखा ना पे वो डाल रहा था ये भाई। ये अलग से दो लाइन दिख रही है ना, ये दो लाइन पड़ रही है लगता ही है। एक यहाँ बन रही है, एक यहाँ बन रही है। वो तो कोई नहीं, थोड़ी देर में हो जाएंगे। ये नए हैं और ये हैं भाई हकीकत बताऊँ 5000 के, और ये बताऊँगे थोड़ी देर में कितने के हैं और बराबर हैं जैसे ये भाई। चलो इन करवा रहे हैं इंस्टॉल, थोड़ी देर में मिलते हैं आपको। तो गाइस फाइनली अपने लग चुके हैं डिस्प्ले अंदर की ओर। देखो नहीं अलग किस्म का है। तो भाई फाइनली ब्रेक हो गया अपने इंस्टॉल। अब कल तो यार संडे राइड कैंसिल करनी पड़ेगी, क्योंकि यार जो ब्रेकिंग यूज़ हुए ब्रेक्स काफ़ी, एक तो यार हमें भी कॉन्फिडेंस रहता है कि हाँ भाई कैसे कब कितनी देर में रुक जाती है हमारी बाइक और क्या कुछ सिस्टम है। नए ब्रेक है, इतना जल्दी काम भी नहीं करते। तो यार कोई रिस्क लेने वाली बात है, तो हम ज़्यादा रिस्क लेंगे नहीं। तो इसलिए पूरी और ये तो बता दो भाई NS 200 डाले हमने इसमें ब्रेक ये है, ये हमारा थोड़ा टेस्टिंग कॉन्सेप्ट बोल सकते हो। ये थोड़ा टेस्टिंग कॉन्सेप्ट है कि हाँ भाई पता चल जाएगा क्या कुछ है। पर ये है वो हमारे ख़त्म हो गए थे 2780 2750 किलोमीटर पर हमारे ब्रेक पैड खत्म हो चुके हैं। पर इस हिसाब से मुझे बात लग रही है कि ये भी 500-700 से ज़्यादा चलेंगे नहीं। ये बस इसीलिए लगाए, ये इसीलिए लगाए। एक तो इमरजेंसी है भाई, क्योंकि वो बिल्कुल ही खत्म हो चुके थे। इसमें ये है हम भी पता चल जाएगा, तो इतना थोड़ा शोरूम वगैरह तक जाने के लिए हमारा काम चल जाएगा। वो बस इसे लगवाने का यही कारण है। तो अभी दिखाते हैं बाइक पे क्या कुछ कॉस्ट आई इसे लगवाने की और कैसे फिट वगैरह होगी। तो भाई ब्रेक वगैरह हो गया हमारे इंस्टॉल। अब दिखाते हैं क्या कुछ कॉस्टिंग आई है इसकी, बताते हैं आपको। ये हमारा लगवाने का रीज़न यही था कि वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुके थे, जिससे कि हमारे डिस्प्ले पे लाइन वगैरह आने लगी थी। तो इसलिए लगवाए, क्योंकि यार अब आगे दिक्कत ही देंगे। शोरूम वगैरह भी हमारे से थोड़ा सा दूर ही है, और भाई सबसे मेन बात ये है कि वो थोड़ा कॉस्टली भी थे। ये हो गया अब के दिन, अगर हाँ थोड़ा हमें 4-5 दिन इनको यूज़ कर सकते हैं। तो फाइनली भाई बाइक हो गई रेडी। तो अब चल रहे हैं घर की तरफ। हाँ ये है, कल वैसे राइड वगैरह नहीं करेंगे, पर वैसे भी लोग शूट करके लाए हैं, वो डाल लेंगे। ये मिल जाएगा आपको कल संडे वाले दिन। तो चलो भाई कर रहे हैं इस व्लॉग की यही पे एंडिंग। मिलते हैं किसी अगले व्लॉग में, तब के लिए राम राम।